और यहाँ पे लग चुकी है रेस। तो गाइस पहाड़ों में ना काफी ठंडा हो चुका है। अरे भाई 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 साहब, बाइक का साउंड क्या ही आ रहा है। अरे चचा, तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ यार सब बढ़िया होंगे। और अभी हम जा रहे हैं एक छोटा सा ब्लॉग शूट करने मसूरी रोड की तरफ। और मैं राइड कर रहा हूँ एवेंजर 160 और आगे चल रहा है मोहित मेरी स्कूटी लेके। और भाई मोहित तो स्कूटी लेके फुल चार्ज हो चुका है। अरे भाई ओहो, सांप बना दे, सांप ऐसे लहरा लहरा क्यों नहीं? लहरा यही लहरा ये। तो काश यार स्पोर्ट्स बाइक होती भाई, मजा ही आ जाता। तो भाई नेक्स्ट लेवल मज़ा आ रहा है बाइक चलाने में। और अभी करीब हम चंबा से 1-2 किलोमीटर आगे आ चुके हैं। और यहाँ पे लग चुकी है रेस, एंटोर वर्सेस एवेंजर 160। और फिर से छपरी राइडर आगे। ओ गाइस, अभी सीन हो गया था भाई, सीन। तो गाइस पहाड़ों में ना काफी ठंडा हो चुका है भाई, ठंड से हालत खराब हो रही है। और मैं आज ग्लव्स भी घर भूल गया अपने। भाई साहब, बाइक का साउंड क्या ही आ रहा है। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं छोटा सा ब्लॉग शूट करके ऊपर से नीचे। और अभी हम जा रहे हैं चंबा की तरफ। और अब मैं आ चुका हूँ अपनी स्कूटी पे।
भाई साहब ठंडे से हालत खराब हो गई। जैसे भी तो गाइस होप करता हूँ यार आप सभी को आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप सभी को आज की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। और हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। खत्म।